हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में लेटेस्ट इंटेल HD ग्राफिक का ड्रैबर कैसे इंस्टॉल करते हैं या कैसे अपडेट करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चै यहां पर आपको क्लिक करते हैं क्लिक करते हैं इस तरह से मिल जाएका है या तो आप वहां से इस लिंक को कोपी कर लिजेगा अपने ब्रॉजर की यहार में पेस्ट कीजेगा इंटर कीजेगा तो भी यह पेज ओपन हो जाएगा यह पेज ओपन होने के बाद यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा अब आपको क्या करने अपफे इस eONY को शेब करके रखना चाहते हैं वपास सल्येट कर लिजेगा उसके बाद आपको सेब के क्लिक करते हैं इस तरह से एकसी डाwnलोड हो जाएगा डॉwnलोड कम्प्लीट होने के बाद आपको क्या कैना है उस फोल्डर के अंदर जाना जहां आपने EXE को सेव किया है वहाँ पे इस तरह से EXE दिख जाएगा आपको क्या कैना है इस EXE पर आपको right click करना है उसके बाद आपको property पे click कर देना है अब आपको क्या करना है इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है इसके ओपर आपको रैट किलिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको रैट किलिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको रैट किलिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको रैट किलिक करना है इसके इंस्ट्रोलेशन कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना यहां पर लंच पर किलिक कर दिना है किलिक करते हैं इस तरह से यहां पर एक ब्राउजर में पेज ओपन हो जाएगा आप देखरें मेरे केस में यहां पर कोई भी ड्राइबर अपडेट के लिए अबलेबल नहीं है क्योंकि मेरा सारा ड्राइबर अपडेट है इसलिए यहां पर नहीं दिखा रहा है यानि तो आपको किसमें जो भी ड्राइबर अपडेट के लिए अबलेबल होगा तो वहां पर उस सेटप के अंदर ही इंस्ट्रोलेशन के टैम पर उस ड्राइबर को अपडेट कर देगा अपडेट होने के बाद यहां पर आपको लिस्ट दिख जाएगा, कौन सा ड्राइबर अपडेट किया है, तो यहां पर आपको दिख जाएगा, अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहां से कलोज कर देना है, कलोज करने के बाद आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को जरूर रियस्टार्ट करना है आपको एक बार सिस्टम को जरूर रियस्टार्ट करना है रियस्टार्ट होने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका इंटल ग्राफिक कार्ड का ड्राइबर अपडेट हो गया होगा अब यदि आप इस exe को कहीं और save करकर रखना चाहते तो आप रख सकते यानि तो आप यहाँ से delete करना चाहते इसको आप यहाँ से delete भी कर सकते हैं और प्लीज गयाँ चैनल को subscribe करे, like करे, share करे, thank you